Good morning students, it is your English class. In today's class we are going to learn some new A sound words. Okay? कल की क्लास में हमने A sound words कैसे लिखने हैं ये सीखा था. आज की क्लास में हम डिफरेंट वर्ड्स सीखेंगे. ओके, लेट्स स्टार्ट. हमारे जो फर्स्ट 3 वर्ड्स हैं वो ए जी एग साउंड से रिलेटेड है. सबके एंड में ए जी आएगा. द फर्स्ट वर्ड इज़ बी ए जी बैग. बी ए जी बैग. बैग किससे लिखते हैं? B A G bag. Okay, the next word is rag. R A G rag. अब हम लोग R A G rag. T A G tag. T A G tag. आप देख सकते हैं ये 3 वर्ड्स में लास्ट में ए जी आया है. ओके, बी ए जी बैग, आर ए जी रैग, टी ए जी टैग. अब हम लोग ए पी ऐप से रिलेटेड 3 वर्ड्स लिखेंगे. द फर्स्ट वर्ड इज सी ए पी कैप, जी ए पी गैप, एल ए पी लैब. आप देख सकते हैं ये 3 वर्ड्स में लास्ट में ए पी ऐप आया हुआ है. सी ए पी कैप, जी ए पी गैप, एल ए पी लैब. नाउ लास्ट हम लोग ए टी, जिसके एंड में ए टी आता है. कल भी हमने ए टी से रिलेटेड वर्ड्स लिखे थे. आज हम लोग कुछ न्यू वर्ड्स लिखेंगे. एफ ए टी फैट, H A T hat, M A T mat. आप देख सकते हैं सारे वर्ड्स में ए आया हुआ है. और बी ए जी बैग, आर ए जी रैग, टी ए जी टैग, सी ए पी कैप, जी ए पी गैप, एल ए पी लैब, एफ ए टी फैट, एच ए टी हैट, एम ए टी मैट. ओके, इस तरह से आपको ये सारे वर्ड्स लिखने हैं. बैग को 4 टाइम्स, रैग को 4 टाइम्स और बोल बोल के लिखना है. जितना आप बोल बोल के लिखेंगे उतनी जल्दी आपको वर्ड्स लर्न होंगे. ओके स्टूडेंट्स, थैंक यू.